सर्दी जुकाम खांसी कारण लक्षण और इलाज होलिस्टिक हेल्थ अवेयरनेस मूवमेंट। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है होलिस्टिक हेल्थ अवेयरनेस मूवमेंट में। आज हम बात करेंगे सर्दी जुकाम और खांसी के बारे में। सबसे पहले जानते हैं कि यह क्या होता है। सर्दी जुकाम एक सामान्य बीमारी है जिसमें नाक बहना, छींक आना, गले में खराश और खांसी शामिल होती है। अब बात करते हैं ये क्यों होता है। ये वायरस या बैक्टीरिया से होता है। ठंडा गर्म लगना, कमजोर इम्यूनिटी और मौसम का बदलाव इसकी मुख्य वजह है। इसके लक्षण हैं नाक बहना, गले में दर्द, सिर भारी लगना, हल्का बुखार, खांसी और कमजोरी। ये किन लोगों में ज्यादा बढ़ सकता है? जिन्हें एलर्जी, अस्थमा या कमजोर प्रतिरोधक क्षमता है, उनमें ये जल्दी बढ़ सकता है। मौसम से इसका गहरा संबंध है। सर्दी और बरसात के मौसम में ये ज्यादा फैलता है क्योंकि इस समय संक्रमण तेजी से होता है। अगर चिकित्सा की बात करें तो डॉक्टर की सलाह से पैरासिटामोल, एंटीएलर्जिक दवा या खांसी की सिरप ली जा सकती है। लेकिन केवल दवा ही नहीं, खानपान और व्यायाम भी जरूरी है। गर्म पानी, अदरक, शहद, तुलसी की चाय बहुत फायदेमंद है। हल्का व्यायाम, योग और प्राणायाम हमारी इम्यूनिटी को मजबूत करते हैं। होम्योपैथी में भी इसके लिए असरदार दवाएं उपलब्ध हैं, जैसे एकोनाइट, ब्रायोनिया, बेलाडोना और आर्सेनिक एल्बम। इनका सेवन केवल डॉक्टर की सलाह से करना चाहिए। याद रखिए, सही खानपान, नियमित व्यायाम और समय पर इलाज ही समग्र स्वास्थ्य की कुंजी है। तो कपालभाति 10 से 15 मिनट, रामबाण तो अनुलोम विलोम। यह अवश्य करें। भ्रामरी में पहले हुए माथे पर शेष 3 अंगुली आंखों पर, कान अंगूठे से बंद, मुख भी बंद, ओंकार का नाद नासिका से ऐसे होता है। ऐसे 3 से 5 बार भ्रामरी करने से एकदम स्ट्रेस फ्री हो जाते हैं। और स्ट्रेस इज द मेन कॉज ऑफ ऑल डिजीजेस। स्ट्रेस, लेस फिजिकल एक्टिविटी, ओवर ईटिंग, अनहेल्दी ईटिंग, अनहेल्दी लाइफस्टाइल, यही तो हमारे सब बीमारियों का कारण है। तो भ्रामरी ये भी 3 से 5 बार। फिर उद्गीत, ऐसे भी कम से कम 3 से 5 बार आवश्यक है। होलिस्टिक हेल्थ मूवमेंट से जुड़िए, जहां हम शरीर, मन और आत्मा तीनों का ख्याल रखते हैं। अगर आपको ये जानकारी काम की लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिखें आप आज से कौन सी हेल्दी आदत अपनाएंगे। होलिस्टिक हेल्थ के साथ हर दिन बने हेल्दी। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।